वो देखिए डॉक्टर साहब कैसे खांस रहा है। इसकी माँ का। देखा डॉक्टर साहब, ऐसे ही खांसता रहता है दिन भर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। अबे तू टेंशन मत ले, आज साले को ऐसा इंजेक्शन लगाऊंगा कि जिंदगी भर के लिए खांसी चला जाएगा। तुम इसका पैर पकड़ो। साला तुमको पता था इतना खतरनाक खांसी है तो इसको बांध कर रखना चाहिए था। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। हाँ।